अरे भाई साहब, ये हॉर्स को तो ये ट्रक ने तो मार ही डाला। ओ माय गॉड, इसके ऊपर ये ट्रक क्यों चल रही है? ये ट्रक निकालो पहले, इसको हॉर्स को बचाओ। वो ट्रक क्यों लेके जाओ इधर? वो हॉर्स को तुम क्यों क्या हुआ तुमको? हम कहीं नहीं हुआ तुमको। अब तो इसके आगे हाँ, इसको तुम इधर ही रखो, इसको भागने का मन करो। हाँ, पर ये पेन को क्या हुआ? ये पेन तो लग रहा है ये क्रैश हुआ है। हाँ, इसके बोर्ड के अंदर डाल के ये इसको पहले इसको निकालेंगे बोर्ड को। हाँ, निकालो। अरे वाह, कैसे हो रहा है? तो इसको कुछ नहीं हुआ। हाँ, इसको ले जाओ, इसको ले जाके हॉर्स के पीछे रखो। अरे ये पेन को हिलाओ। ये पेन को हनी भी ने कैच करके रखा है। ये देखो दाना। हाँ, इसको स्लो में निकालो। हाँ, ये पेन को निकालो। हाँ, निकालो इसे। ये पेन को रेडी रखो ऐसा। और ये येलो वाला हनी भी के पीछे ये पेन क्या कर रहा है? ये पेन D60 को भी निकालो। हाँ, इसको भी निकालो, इसके साथ रखो ऐसा। और ये हनी भी ने फिर दूसरे को हनी मुझे ने इसको काट लिया। हाँ, इसके ऊपर प्लेन क्या चल रहा है? प्लेन तो इसके ये बॉक्स में हो रहा है भाई साहब। पहले ये हनी को निकालो भाई साहब। ये हनी को निकालो, ये हनी भी निकाल डाला है और इसे इडली रखो हॉर्स के आगे। और ये बॉक्स को फिर इनसे निकालो। हाँ, निकलेगी। ये पेन इसका है इसके आगे ये पॉकेट में नहीं कर रहा था। अब नहीं हो रहा इसे। हाँ, इसे ले रखो। अरे इसी ट्रेन को ये डॉग का हेयर इसलिए उछल रहा है। अरे इसको ये पहले निकाल। ये स्पाइडरमैन क्या कर रहा है? इसके नीचे ये लेग दिख रहा है क्या? ये स्पाइडरमैन को निकालो पहले। हाँ, निकालो भाई साहब, निकालो। ये क्यों नीचे हो रहा है? इसको निकालो, रखो। अरे ये डॉग को भी निकालो। इसका हेयर इसको निकालो। हाँ, निकल गया। हाँ, निकालो। ये सेट डॉग को भी आओ, तुम भी जाओ। अरे ये प्लेन भी दिख रहा है। ये प्लेन टाइट। अरे ये प्लेन के नीचे ये कुदाइल आ रही है। तुम्हारी क्या कर रहा है? अरे ये प्लेन ने तो मार डाला इसको। ये प्लेन को निकालो भाई, निकालो। इसको निकालो, ये रखो। ये कुदाइल को निकालो। कुदाइल ये टायर खा रहा है। ये टायर को कुदाइल क्यों टायर खा रहा है? तुमको भूख लगी है? हाँ, ना खाओ इसका, मुझे खाओ तुम इसे। ठीक है। हाँ, अरे माइन को भी आओ। ये माइन को ये दूर के आगे आके डालो अपने। हाँ, इसे अभी इसके बाद होता है। अब ये क्या कर रहा है? ये क्या स्कॉर्पियो दूसरे बॉग है चला है स्कॉर्पियो। और ये स्पाइडरमैन को ये क्यों ये ट्रक के नीचे रख रहे हैं? पर ये ट्रक में क्या कर रहा है? स्पाइडरमैन को निकालना ऐसा। और इसे रखो ना, नहीं बैठेगा ना ये। हाँ, ये नहीं बैठेगा नहीं। इसको निकाल, इसको निकाल के ये पॉकेट छान पे। हाँ, ये निकाले, इसको छोटा करो। हाँ, ये इसका आईडी को साफ कितना पड़ेगा? इसको स्पाइडरमैन के खाया स्पाइडरमैन इसको छोड़ने